Good morning, children. S block elements part 2. Yesterday we had seen the electronic configuration of S block elements. Mein first wala humne dekha tha, alkali elements, hai na? From lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium. Today we will see atomic and ionic radii. Atomic and ionic radii. Beta, what do you think? What should be the atomic and ionic radii? Because you know, in periodic table, जब हमने पढ़ा था third chapter, तो पता था left से right जाते हैं तो atomic and ionic radii decreases. Okay? क्योंकि shell same होता है और number of electrons are increased. When shell is same and number of electrons are increased, then effective nuclear charge is more and it attracts the electrons towards itself and so the size decreases. Fine? तो जो हमारे S block elements हैं, they alkali metal atoms, they have largest size in a particular period, किसी भी period में, in a particular period, the सबसे बड़ी size किसकी होगी, सबसे left में alkali metals है, तो सबसे बड़ी size किसकी होगी, the alkali metal atoms have लार्जेस्ट साइज. यू अंडरस्टूड? लेफ्ट से राइट जाते हैं तो डिक्रीज होता है एंड इन द लेफ्ट मोस्ट एल्कली मेटल्स आर देयर सो दे हैव लार्जेस्ट साइज. करेक्ट. देन विद इंक्रीज इन एटॉमिक नंबर द एटम्स बिकम लार्जर, यानी ग्रुप में, इन अ ग्रुप फ्रॉम टॉप टू बॉटम, फ्रॉम टॉप टू बॉटम द साइज इंक्रीजेज. एटम बिकम्स लार्जर. मेरी बात समझ में आई? लेफ्ट राइट डिक्रीज होता है तो टॉप टू बॉटम इंक्रीज होगा. सो लिथियम सोडियम पोटेशियम रुबीडियम cesium and francium. So size from top to bottom it will increase. Okay. Monovalent atoms are smaller. No need to say monovalent atoms kya hua? Like M plus ions. Monovalent ions are smaller than parent atom. Parent atom. Region we already know that electron is less. One electron in the outermost orbit is removed. So number of electron is less. So the atomic size will decrease. So M plus ion monovalent ions are smaller than parent atom. Okay. Then atomic and ionic radii of alkali metal increase on moving down the group. Same way. Atomic and ionic radii will increase from top to bottom. ऐसे भी size increase होता है. और जब टॉप टू बॉटम जाएंगे तो एटॉमिक एंड आयनिक रेडियाई सेम पॉइंट है. फिर से भी एटॉमिक एंड आयनिक रेडियाई इंक्रीजेस फ्रॉम टॉप टू बॉटम इन दिस ग्रुप. ऐसे तो सभी ग्रुप में होता है बट वी आर कनेक्टेड विद दिस ग्रुप. ओके, यू अंडरस्टूड? देन कम्स आयनाइजेशन एंथैल्पी. पॉइंट नंबर 10.1.3 है मेरी बुक में. आयनाइजेशन एंथैल्पी. व्हाट इज आयनाइजेशन एंथैल्पी? हु विल आंसर? द मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी विच इज रिक्वायर्ड टू रिमूव द आउटर मोस्ट ऑर्बिट इलेक्ट्रॉन इज नोन एज आयनाइजेशन एंथैल्पी. फर्स्ट इलेक्ट्रॉन रिमूव करते हैं तो फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी. डू यू रिमेंबर चिल्ड्रन? डेल्टा IH1. सो हियर तो वन इलेक्ट्रॉन इज देयर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में. इट इज वेरी इजी टू रिमूव दैट इलेक्ट्रॉन. सो आयनाइजेशन एंथैल्पी इज वेरी लो इन एल्कली मेटल्स. द आयनाइजेशन एंथैल्पी इज वेरी लो. यानी बाय प्रोवाइडिंग अ वेरी लिटिल अमाउंट ऑफ एनर्जी द आउटर मोस्ट एस ऑर्बिट में जो सिंगल इलेक्ट्रॉन है वो रिमूव हो जाता है एंड इट डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप. आई ई
decreases down the group. What is the meaning, beta? Down the group, if you are moving, so electrons are far and far, becoming farther from the nucleus. So जितना nucleus का control नहीं रहेगा उतना easy है electron को remove करना. So थोड़ी सी energy देने से ये remove हो जाता है, because the atomic size becomes bigger. So it is because the increasing size outweighs the increasing nuclear charge. Simple language, increasing, because increasing size outweighs the nuclear charge, yeah, effective nuclear charge. ठीक है, so charge. ठीक है, and the outermost electron are very well screened from the nuclear charge, and so outermost electrons, एक ही इलेक्ट्रॉन है ना, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन इज वेरी वेल स्क्रीन्ड फ्रॉम द न्यूक्लियर चार्ज. वॉट डज इट मीन बेटा? स्क्रीन मीन्स क्या? स्क्रीन मतलब कर्टेन, पर्दा. ओके, तो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है और साइज बड़ी होती जा रही, तो बीच के सारे इलेक्ट्रॉन है, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज उतना ज़्यादा नहीं लगेगा ना. जितना ज़्यादा दूर होगा इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से, तो स्क्रीन्ड आउट होगा, उसके और न्यूक्लियस के बीच में कर्टेन आया बाकी के शेल्स का. सो द इट इज़ ईजी टू रिमूव दैट इलेक्ट्रॉन. समझो ना, क्लास में टीचर इज टीचिंग, तो जो बहुत दूर बैक बेंच पे बैठे हैं, टीचर विल ऑब्वियसली लेस मॉनिटरिंग दोज स्टूडेंट्स. तो अगर स्टूडेंट सबसे लास्ट बेंच पे वन स्टूडेंट इज सिटिंग, देन जो टीचर का जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है, इट विल नॉट बी एबल टू अट्रैक्ट दैट लास्ट बेंच इलेक्ट्रॉन दैट इफेक्टिवली. सो इट इज ईजी टू डाइवर्ट दैट स्टूडेंट या ईजी टू रिमूव दैट इलेक्ट्रॉन. फाइन, देन द नेक्स्ट टर्म इज हाइड्रेशन एंथैल्पी. हाइड्रेशन समझ में आ गया सबको? हाइड्रेशन एंथैल्पी. व्हाट इज हाइड्रेशन एंथैल्पी? हाइड्रेशन जब ही समझो, समझ जाना H2O. ओके, सो हाइड्रेशन एंथैल्पी मीन्स, लिख लेना बुक में जहां मैं बोल रही हूं, द हीट एनर्जी रिलीज्ड when new bonds are made. This definition is not there in book. New bonds are made, yeah, formed between the ions and water molecule. So here heat energy is released when bonds are made between the ions and water molecules. This hydration enthalpy of alkali metal ions decreases with increase in ionic size. So lithium has the highest hydration enthalpy. Lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium. ठीक है, तो ये सबसे ज़्यादा इस ऑर्डर में ये डिक्रीज होता है. द हाइड्रेशन एंथैल्पी ऑफ एल्कली मेटल आयंस डिक्रीजेज विद, यानी सबसे ज़्यादा क्या हुआ, मैक्सिमम हाइड्रेशन एंथैल्पी किसका हुआ? लिथियम का. मैक्सिमम हाइड्रेशन एंथैल्पी ऑफ लिथियम. ठीक है, ये डिक्रीज हो रहा है. दिस इज द ऑर्डर ऑफ डिक्रीज. एंड लिथियम सॉल्ट्स आर देयर फॉर, लिथियम सॉल्ट्स आर ऑलवेज फाउंड इन हाइड्रेटेड स्टेट. वन मार्क क्वेश्चन याद रखना, वन मार्क क्वेश्चन. लिथियम सॉल्ट्स आर ऑलवेज फाउंड इन हाइड्रेटेड स्टेट, LiCl 2H2O.
ठीक है, लिथियम क्लोराइड 2H2O, सो लिथियम सॉल्ट्स आर ऑलवेज फाउंड इन हाइड्रेटेड स्टेट। देन एक नया टॉपिक है, दैट इज फिजिकल प्रॉपर्टी। ओनली दिस पोर्शन इज कट बाय द बोर्ड, बट ओनली इन शॉर्ट आई विल टेल यू व्हाट इज फिजिकल प्रॉपर्टी। ठीक है, मैं लिख रही हूँ, अगेन आई रिपीट, इट विल नॉट कम इन एग्जाम, बट आपको समझना तो थोड़ा बहुत होगा बेटा, फिजिकल प्रॉपर्टी। यहाँ लिख दे रही हूँ, कोई कंफ्यूजन ना रहे, नॉट कम इन एग्जाम, विल नॉट कम इन एग्जाम लिख देती हूँ, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इन एग्जाम, करेक्ट। व्हाट इज फिजिकल प्रॉपर्टी बेटा, दे आर, ये थोड़ा जानना जरूरी है, सिल्वरी वाइट, वाइट सॉफ्ट मेटल्स हैं, ठीक है, एंड लाइट भी है, लाइट, ठीक, एंड बिकॉज ऑफ लार्ज साइज दीज एलिमेंट्स हैव लो डेंसिटी, ठीक है, लो डेंसिटी, ये याद रखोगे, ठीक है। देन मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ एल्कली मेटल्स आर वेरी लो बिकॉज ऑफ पुअर मेटेलिक, ऐसा लिख, पुअर मेटेलिक बॉन्डिंग, मेटेलिक बॉन्डिंग इज देयर इन एल्कली मेटल्स, एल्कली मेटल्स, सो पुअर मेटेलिक बॉन्डिंग है, सो क्या होगा, द मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट इज वेरी लो, द मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट इज वेरी लो, राइट, इट विल नॉट कम इन एग्जाम, बट हमें मालूम। एक इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है बेटा मालूम है इस ग्रुप के बारे में, कि दे ऑल गिव कैरेक्टरिस्टिक कलर टू एन ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम, दे गिव कैरेक्टरिस्टिक कलर कलर टू एन ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम, मीनिंग क्या हुआ कि इनका एक पर्टिकुलर कलर होता है। अब इसका रीजन क्या हो सकता है, बिकॉज ध्यान से सुनना, हीट फ्रॉम द फ्लेम एक्साइट्स द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन, तो सलीको ड्यू टू हीट एक्साइट आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन, और ये कहा जाता है आउटर मोस्ट ऑर्बिट इलेक्ट्रॉन टू ए हायर एनर्जी लेवल, सो दिस इलेक्ट्रॉन गोज टू हायर एनर्जी लेवल। अगर ये हायर एनर्जी लेवल में गया, ठीक है, फिर कूल डाउन होगा थोड़ी देर बाद, जब अगेन इट कम्स टू द ग्राउंड स्टेट, कम्स टू द ग्राउंड स्टेट, व्हेन इट कम्स बैक टू द ग्राउंड स्टेट इमिशन ऑफ रेडिएशन इज देयर, कुछ इमिट करेगा तो ही वापस अपनी लेवल में आएगा ना बेटा, तो वो जो इमिशन ऑफ रेडिएशन किया है उसकी वजह से वो कलर शो करता है। मेरी बात सुन ध्यान से, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है, सो ड्यू टू हीट द इलेक्ट्रॉन गेट्स एक्साइटेड एंड इट गोज टू द हायर एनर्जी लेवल, व्हेन इट गोज टू द हायर एनर्जी लेवल आफ्टर सम टाइम इट कम्स बैक टू द ग्राउंड स्टेट, तो बैक कैसे आएगा, जब वो हायर एनर्जी लेवल से कुछ एमिट करेगा, सो व्हाट इट विल एमिट, emit the radiation and due to that particular radiation in the visible region different colors are there, lithium ka learn nahi karna hai kyunki exam is baar nahi aane wala hai, crimson red par knowledge to hona chahiye, then sodium ka yellow color hota hai, tum apne ghar mein bhi kar sakte ho beta, sodium chloride hai na salt, usko le karke thoda sa tum direct heat pe agar try karo kisi cheez se dena
विद योर पेरेंट्स परमिशन ऑब्वियसली, तो देखना वो येलो कलर का उसमें से निकलती है रेत जैसा, है ना. सो सोडियम इज येलो, पोटेशियम इज वायलेट, रूबीडियम रेड वायलेट, रेड वायलेट एंड सीजियम इज ब्लू. ठीक है. नाउ नेक्स्ट डे दैट इज टुमारो आई विल टेल यू द केमिकल प्रॉपर्टीज. ठीक है. ओके. थैंक यू.